अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ डॉक्टर ज़हीर। आज मैं आपको खुश्क खांसी यानी ड्राई कफ़ के मुतल्लिक होम्योपैथिक की बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन बताऊंगा, क्योंकि आजकल सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है और खुश्क खांसी के बहुत से पेशेंट आ रहे हैं और रेशे वाली खांसी, बलगमी खांसी के भी मरीज़ बहुत आ रहे हैं और आम किस्म की खांसी के भी मरीज़ आ रहे हैं। तो आज जो वीडियो मैं बना रहा हूँ इसमें आपको जो है मैं खुश्क खांसी के मतलब मेडिसिन बताऊँगा और इंशाल्लाह कल जो है वो बलगमी या रेशे वाली खांसी के मतलब यानी प्रोडक्टिव कफ़ के मतलब वीडियो बनाऊँगा कल, और उसमें मेडिसिन आपको बताऊँगा कि बलगमी खांसी या प्रोडक्टिव कफ़ में कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करनी चाहिए। आज ड्राई कफ़ यानी खुश्क खांसी के मतलब आपको मैं बता रहा हूँ। कुछ मेडिसिन है, आप इसे देख लें, समझ लें। अगर किसी दोस्त को, भाई को ड्राई कफ़ है, खुश्क खांसी का मसला है, तो ये मेडिसिन इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह 2-3 रोज़ में बिल्कुल फ़ाका होगा और खांसी ख़त्म हो जाएगी। चंद दिन इस्तेमाल करेंगे तो ये ख़त्म हो जाएगी खांसी और फिर पूरे सीज़न में इंशाल्लाह दोबारा नहीं होगी। और इसमें ऐसा है कि इस मेडिसिन के साथ साथ आपको जो है थोड़ा परहेज़ भी करना पड़ेगा, यानी मिट्टी से, धुएं से ख़ुद को बचाना पड़ेगा और सख्त सर्दी से ख़ुद को बचाना पड़ेगा। और ऐसी अशिया आप खाएंगे अपनी डाइट में जिनकी तासीर ठंडी ना हो, नॉर्मल तासीर वाली या गर्म तासीर, हल्की गर्म तासीर वाली आप खुराक खाएंगे, जिससे आपके जिस्म को थोड़ी गर्मी मिले और ये खांसी जो है ख़त्म हो आपकी। और ये मेडिसिन भी इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर ठीक हो जाएगा। सबसे पहली मेडिसिन है आर्सेनिकम एल्बम या आर्सेनिक एल्बम, ये 200 पोटेंसी में आपने लेनी है। दूसरी मेडिसिन है ब्रायोनिया, ये भी 200 पोटेंसी में लेनी है। और तीसरी मेडिसिन है फार्सफोर्स, ये भी आपने 200 पोटेंसी में लेनी है। मैं दोबारा बता देता हूँ, हर किस्म की खुश्क खांसी के लिए, ड्राई कफ़ के लिए ये 3 मेडिसिन है, आप इसे नोट कर लें। आर्सेनिक एल्बम है, ब्रायोनिया और फास्फोरस है। ये तीनों 200 पोटेंसी में आपने लेनी है और उनको आपस में मिला के आपने इसके 5 कतरे सुबह, 5 दोपहर, 5 शाम में लेने हैं, या फिर आप इसके 10 कतरे सुबह और 10 कतरे रात को ले सकते हैं। इसके इस्तेमाल से पुरानी खुश्क खांसी, एलर्जी वाली खांसी, ड्राई कफ़ यानी बात करते हुए जो खांसी शुरू हो जाती है या ठंडी हवा में सांस लेने से खांसी शुरू हो जाती है, या फिर खाना खाने के दौरान खांसी शुरू हो जाती है, या गले के अंदर खराश महसूस होती है, उसके बाद शदीद खांसी का अटैक होता है या दौरा पड़ता है। और हर किस्म की जो ड्राई कफ़ है उसमें ये मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त है और इसका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा है। मैं दोबारा बताता हूँ, आप सुन लें। आर्सेनिक एल्बम है, 200 पोटेंसी में आपने लेनी है, 200 CH। ब्रायोनिया 200 CH और फास्फोरस 200 CH। इन तीनों को आपस में मिला के आपने 10 कतरे सुबह और 10 कतरे शाम में, या 5 कतरे सुबह, 5 दोपहर, 5 शाम में आप इसको ले लेंगे। और ताज़ा पानी में ले लें 2 घूंट में, या हल्का नीम गर्म 2 घूंट पानी में इसको मिला के आप पी लेंगे तो इंशाल्लाह ये हर किस्म की ड्राई कफ़ जो कि एक्यूट है या पुरानी है, दोनों में काम करती है। क्रॉनिक में भी और एक्यूट में भी इसके बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट है। जो खांसी 2-2 या 3-3 महीनों से ठीक नहीं हो रही और बहुत सारी अद्वियात इस्तेमाल कर चुके हैं, बहुत सारे मेडिसिन और टोटके भी आपने आजमा लिए मगर खांसी ठीक होने का नाम नहीं ले रही, और ड्राई कफ़ है, तो फिर आप ये मेडिसिन इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि चंद ही दिनों में आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा और कुछ दिन इस्तेमाल करने से ये खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और फिर पूरे सीज़न में इंशाल्लाह दोबारा नहीं होगी, अगर आप प्रॉपर एहतियात करते रहे। मिट्टी, धुएँ से, खट्टी चीज़ों से आपने अपने आप को बचाया और बहुत ज़्यादा आयली और तेज़ मसाला जात वाली अशिया आपने कम इस्तेमाल की या ना इस्तेमाल की, तो आपको दोबारा खांसी, ये इस तरह की खुश्क खांसी नहीं होगी। इसमें चंद बातें और भी आपको मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ
अगर बच्चों को ये खांसी है, खुश्क खांसी है, तो फिर आप बच्चों को जो है इसके 3 कतरे देंगे सुबह और 3 रात में, या 2 टाइम देने हैं तो 2 कतरे सुबह, 2 दोपहर और 2 रात में दे देंगे। अगर बच्चे की उम्र 10 साल से ज़्यादा है तो फिर उसको 5 कतरे सुबह और 5 रात में भी दे सकते हैं, और दिन में 3 दफ़ा भी दे सकते हैं, सुबह, दोपहर और रात में 5-5 कतरे। और अगर बड़ों ने इस्तेमाल करनी है तो फिर 10 कतरे सुबह और 10 रात में, या पेशेंट की, मरीज़ की कैफियत के मुताबिक भी आप डोज जो है वो बढ़ा और कम कर सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी ये है कि आप किसी होम्यो डॉक्टर से मशवरा करें। अगर आपके पास होम्यो डॉक्टर अवेलेबल नहीं है तो आप मुझे फ़ोन कर लें। मेरा ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर, व्हाट्सएप नंबर वीडियो के नीचे मौजूद होता है, और वहाँ से आप नंबर देख के मुझे फ़ोन कर लें, व्हाट्सएप कर दें या मैसेज कर दें, एसएमएस कर दें, तो मैं आपका जो है फ़ौरन रिप्लाई दूंगा आपको, और आपके प्रॉब्लम के मुताबिक जो मेडिसिन है वो तजवीज़ करके बता दूंगा। मुकम्मल सिम्टम डॉक्टर को पता होने ज़रूरी हैं। मुकम्मल अलामात जब आप डॉक्टर को बताते हैं फिर वो उसी हिसाब से जो दवा जो है वो तजवीज़ करता है। तो यही गुजारिश करनी थी आपसे। आप मेरा चैनल देखते हैं, उसे लाइक भी करते हैं, शेयर भी करते हैं। ये एक सदका जारी है। आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताएं, अपने करीबी, जानने वालों, दोस्त अहबाब, और जिनका फ़ायदा आप चाहते हैं कि वो मुख्तलिफ़ बीमारियों से बचे रहें, या अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो फौरी मेडिसिन देखकर मुझसे मशवरा करके इस्तेमाल कर लें। और इसमें मैं कोई चार्जेस नहीं लेता, ना ही मैं कोई फ़ीस वगैरह चार्ज करता हूँ आपसे, और ना ही मुझे ये लालच है कि आप मुझसे मेडिसिन मंगवाएं। मैं तो आपको मेडिसिन भी बताता हूँ, उसका इस्तेमाल का तरीका भी बताता हूँ, और समझाता भी हूँ, गाइड भी करता हूँ। मेरा व्हाट्सएप नंबर पे होम्यो हेल्थ डॉक्टर ज़हीर के नाम से एक ग्रुप भी बना हुआ है, आप वो ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। फेसबुक पे मेरा होम्यो हेल्थ केयर डॉक्टर ज़हीर के नाम से भी ग्रुप बना हुआ है, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और यूट्यूब तो चैनल आप मेरा देखते ही हैं, और उसे आप जो है सब्सक्राइब आपने किया हुआ है, और आप कमेंट्स भी करते हैं, और बहुत से लोगों को फ़ायदा हो रहा है। बहुत दुआएं भी लोग दे रहे हैं साथी, और मैं आप सबका बहुत थैंकफुल हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ कि आप मेरी हौसला अफजाई करते हैं। और ये मेडिसिन जो मैं आपको बताता हूँ, ये इंतहाई तहकीक के बाद और बारहा मरीज़ों पे इस्तेमाल के बाद आजमाए हुए नुस्खे मैं आपको बताता हूँ। ऐसे नहीं मैं बता देता। आप फिर भी इस्तेमाल से पहले मुझसे आप मशवरा कर लें, अपनी हकीकत, अपने सिम्टम, अपनी अलामात मुकम्मल बता के, अपनी डिज़ीज़ मुकम्मल बता के, मशवरा करके फिर आप मेडिसिन इस्तेमाल करें। यही आपसे गुजारिशात करनी थी। अद्वियात मेडिसिन मैं दोबारा बता देता हूँ, आप सुन लें। आर्सेनिक एल्बम है, ब्रायूनी है और फास्फोरस है। ये तीनों 200 पोटेंसी में लेनी है। हर तरह की खुश्क खांसी के लिए ये मेडिसिन है। इसको आपने तीनों को आपस में मिला लेना है, और फिर 2 घूंट पानी में 5 कतरे सुबह, 5 दोपहर, 5 शाम में ले लेंगे, या 10 कतरे सुबह, 10 शाम में ले लेंगे। बच्चों के लिए 2 कतरे सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम में। तो उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। बहुत सारी दुआओं के साथ अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती से नवाजता रहे, और आप हमेशा तंदुरुस्त और सलामत रहें। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम।